नमस्ते दोस्तों, मैं हूं बाबलू, आपका मंकी व्लॉगर। अभी मैं ऋषिकेश में हूं, लक्ष्मण झूला के पास। फिर चलते हैं कनाताल, जहां से दिख रहा है हिमालय का जबरदस्त व्यू। और आज की रात चौपटा में कैंप फायर के साथ रिलैक्स करेंगे। और कल मिलते हैं तुंगनाथ ट्रेल पे, तो मेरे साथ बने रहो, वरना मेरे केले बंद हो जाएंगे। बनाना। बाबलू आउट। पीस।